वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। आज की जो हमारी वीडियो है वो उन लोगों के लिए जिनके पास फ्राई पान, तवे या सॉसपान बेकार पड़े हुए हैं हैंडल टूटने की वजह से। आप हमारे पास लें, अब इंशाल्लाह आपकी जो चीज़ें यूज़फुल बनाएंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि एक कस्टमर जो है हमारी वीडियो देखते हुए हमारी शॉप पर है, उन्होंने कहा यार मेरे पास फ्राई पान है, वो काफ़ी टाइम से जो है ना ये बेकार पड़ा हुआ है, उसके हैंडल ना लगने की वजह से। आप कैंडिस पे हैंडल लगाते हैं। फिर हमने उसकी प्रॉपर फिटिंग बनाई। पहले जो हैंडल लगा हुआ था उसकी फिटिंग हटा के नए फिटिंग में हैंडल की बनाई, लकड़ी के हैंडल्स पे फिट किया प्रॉपर, इसको रिबर से फिक्स किया। अगर आपका भी कोई ऐसा फ्राई पान तवा है तो हमारी शॉप पे ले आएँ। हमारी बायो में लिंक है शॉप का, प्लस व्हाट्सअप नंबर भी दिए गए हैं। हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह आपकी जो भी बेकार चीज़ है या यूज़फुल जो आइटम नहीं है वो इंशाल्लाह उसको यूज़फुल बनाएंगे। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।